अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद काशिफ रहमान और आप देख रहे हैं रहमान मेडिकल स्टोर गेलेवाल। आज हम बात करेंगे एक अहम दवा के बारे में जिसका नाम है एसिप्रोफाइलिन। ये दवा क्यों इस्तेमाल की जाती है? ये दवा ज़्यादातर दमा जो अस्थमे की बीमारी में मुब्तला हैं उनमें इस्तेमाल की जाती है। उसके अलावा COPD जिसको क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ कहते हैं यानी फेफड़ों की पुरानी बीमारी में एसिप्रोफाइलिन इस्तेमाल की जा सकती है। ऐसी बीमारियाँ जो मरीज़ को सांस लेने में मुश्किल पेश आती है या खांसी रहती है और अक्सर बलगम भी ज़्यादा बनता रहता है। एसिप्रोफाइलिन कैसे काम करती है? ये दवा दो अहम काम करती है। नंबर 1, सांस की नालियों को रिलैक्स यानी खोलती है ताकि मरीज आसानी से सांस ले सके। नंबर 2, ये बलगम को पतला करती है ताकि खांसी के साथ बाहर निकल सके और सीने के जखन जो होता है वो कम कर सके। आमतौर पर ये दवा कैप्सूल, सिरप या टैबलेट की शक्ल में हर फार्मेसी और मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल है। यह खास तौर पर उन मरीजों के लिए मददगार साबित होती है जिन्हें सांस लेने में मुश्किल होती है और खांसी की शिकायत रहती है।